Hi, in this video, I'll talk about differentiation. And when I, teach differentiation here, I will not go into, derivative thing. For derivative, you need to know the limits. So in this video, specifically, I'll cover how to differentiate a function. So to learn, how to differentiate a function and means then we learn a product rule, quotient rule, chain rule. These are three main rules in differentiation: product rule, quotient rule, and chain rule. And generally, chain rule is something where students face difficulty to apply that in especially difficult questions. So before I start teaching these three rules, I need to give you some formulas. Ke formulas aapke paas honge to bhi hum samajh payenge, tabhi hum question kar payenge. Differentiation ke formulas hain. Derivation nahi karenge, sirf differentiation ke formula main aapko bataunga. To differentiation ke formulas ki koi puri list nahi, kyunki because if puri list banayenge it might be like 50-60 formulas. So I'll give you only 10 formulas so that we can use those formulas in problem solving. So I'll make a list of formulas first. So the first formula is a very fundamental formula that I'm sure you would have done that earlier. Derivative of x to the power n is n times x to the power n minus 1. And here this n is not necessarily an integer. It can be a fraction also. For example, if we have to use this formula, we can say, this is when x is an integer, derivative of x square is 2x. Another example, differentiate, x to the power, say half. So in this case, x is a fraction. So, it is, we have to apply this formula, half x to the power 1 minus, half minus 1. So it becomes minus half. So this is how we learn this formula, 1 by 2 root x. Isko formula ko alag se bhi yaad karna hai. Derivative of root x is 1 by 2 root x. Alag se hi formula yaad karna hai. To main isko number 2 formula keh sakta hun usko main. Right? Or n negative hoga, tab ye formula apply hoga. Now third formula we'll learn is d by dx of sine x, trigonometric function sine x. Derivative of sine x is cos x. Derivative of cos x is minus sine x. So here I'm just making list of formulas. Or formula aapne yaad karne tabhi aapko rules samajh aayenge. So and then the fifth formula I'll write is derivative of tan x, that is secant square x. So baki aur trigonometric functions hain unke derivative formulas bhi hain. Derivative of cosec x, sec x, cot x, wo main yahan nahi likh raha hu, wo bhi hame abhi yahan pe hum formula ki list nahi bana rahe. And then sixth formula we'll learn, we'll use in this topic is derivative of e to the power x. Is same as the same thing as the actual function. Derivative of e to the power x is e to the power x. Then d by dx of log x is 1 by x. D by dx of 1 by x is minus 1 by x square. Derivative of tan inverse x is, 10th formula is 1 by root of x. 1 by root of x, you can use x to the power n formula for this because it's x to the power minus half hai ye. Wo formula use kar sakte hai, lekin isko alag se bhi yaad karna hai. It is minus 1 by 2 x root x. You can write x to the power 3 by 2 or you can write x root x. Ki jis tarah se bhi aapne yaad karna hai. Right, this is the form 10th formula. So ye 10 formula hai jo aapne yaad karne hai. Right, aur iske basis pe ab hum padhenge. Sabse pehle we'll learn what is product rule. Product rule is used when we have to differentiate product of two functions. Derivative lena hai kiska, product of two functions ka. Do functions multiply hue hain aur yahan pe main do function le raha hu, f aur g. Inke multiplication ko differentiate karna hai. So what we do, we differentiate first function first. F ka derivative liya, this is another way of representing derivative. When you put dash over f, derivative of first function f, taking second function constant, then I take first function constant, differentiate second function. So this is the product rule. If we have three functions,
f, g, and h, and we have to differentiate, you know, the product of three functions. So, isi ko thoda extend karna hai. Derivative of first function taking other two constant. Then we differentiate second function, differentiate g this time, taking f and h constant. Is bar main differentiate kar raha hun h, f aur g ko constant liya. So this is a product rule when we have to differentiate three functions. So now I'll tell you what the quotient rule is. So quotient rule is used when we have to differentiate d by dx karna ratio of two functions, f by g. राइट और इसको आप एफ बाई जी या आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि मतलब है डिफरेंशिएट करना है डी बाई डी एक्स लिखना है एफ एक्स बाई जी एक्स का रेशियो ऑफ टू फंक्शंस को डिफरेंशिएट करना है सो टू डिफरेंशिएट रेशियो ऑफ टू फंक्शंस राइट सो व्हाट यू नो लेट मी मेक सम स्पेस हियर सो इट्स इजी टू लर्न इन दिस फॉर्म स्क्वायर ऑफ डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर में क्या आएगा स्क्वायर ऑफ डिनोमिनेटर सो इट इज जी स्क्वायर देन वी डिफरेंशिएट द न्यूमरेटर फर्स्ट एफ डैश टेकिंग डिनोमिनेटर कॉन्स्टेंट माइनस डिफरेंशिएट डिनोमिनेटर जी डैश टेकिंग न्यूमरेटर कॉन्स्टेंट सो दैट इज अ क्वोशेंट रूल टू डिफरेंशिएट रेशियो ऑफ टू फंक्शंस तो अभी याद करने की कोशिश करिए आप स्क्वायर ऑफ डिनोमिनेटर इन डिनोमिनेटर डेरिवेटिव ऑफ न्यूमरेटर टेकिंग डिनोमिनेटर कॉन्स्टेंट एज इट इज माइनस derivative of denominator multiply with numerator so ratio of two functions so quickly let's practice you know how we apply quotient rule on a very simple example suppose if I say derivative of log s divided by sin x ratio of two functions hai. How we apply quotient rule on this ratio of two functions so square of denominator that is sin square x in denominator derivative of numerator derivative of log x will go first in the numerator wo ho gaya 1 by x टेकिंग डिनोमिनेटर कॉन्स्टेंट साइन एक्स कॉन्स्टेंट लिया हमने फिर माइनस इस बार हमने डिनोमिनेटर को डिफरेंशिएट करना है साइन एक्स को डिफरेंशिएट करना है डेरिवेटिव कॉस एक्स हो गया टेकिंग न्यूमिनेटर लॉग एक्स कॉन्स्टेंट और इसके बाद हम इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं बेस्ड ऑन कितना आपको किस फॉर्म में लाना है आपने ऐसे एलसीएम ले लिया एक्स यहाँ चला गया और एक्स वो नीचे आ जाएगा वो कैसे भी आपको देखना है कि किस की किस पर्पज़ के लिए डिफरेंशिएट कर रहे हैं एक्स से एलसीएम ले लिया माइनस एक्स कॉस एक्स into log x divided by x times sine square x so that's how you know how we differentiate a function using quotient rule when it is in ratio form agar hum ek step piche jaye to ye to bahut easy hai agar aapne yahi hum example product rule ka dekhte hain differentiate karna hai product of log x into sine x so we differentiate log x first that is 1 by x taking sine x constant then we take log x constant and differentiate sin x and derivative of sin x is cos x so yehi maine aapko kaha tha formula pehle yaad karo tab ye aasani hogi sin ka derivative cos formula apply kiya hai aur yahan humne log x ka derivative 1 by x ka formula apply kiya hai yahan humne constant rakha hai first ka derivative second ka derivative first function constant to ye agar hum teen pe extend karne ki koshish karte hain derivative of log x sin x into e to the power x teen function le liye hain is bar maine एक ही करके डिफरेंशिएट करना है लॉग एक्स का डेरिवेटिव 1 बाय एक्स बाकी दोनों को कांस्टेंट साइन एक्स को और ई टू द पावर एक्स को कांस्टेंट फिर बारी आएगी इस बार साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स बाकी लॉग एक्स को ई टू द पावर एक्स को हमने कांस्टेंट लिया और फिर थर्ड में आएगा इस बार डेरिवेटिव ऑफ ई टू द पावर एक्स लेना है लॉग एक्स कांस्टेंट साइन एक्स कांस्टेंट डेरिवेटिव ऑफ ई टू द पावर एक्स इज ई टू द पावर एक्स ओनली सो दिस इज हाउ वी डिफरेंशिएट प्रोडक्ट ऑफ थ्री फंक्शंस Now we'll do the third rule, that is a chain rule. So chain rule is very important to understand. So before we start chain rule, तो आप ये समझिए कि जैसे dx है infinitely small change, वो भी मैं infinitely समझाने में नहीं जा रहा हूँ because it's a part of limits and quantity topic. So अभी इसको अभी समझिए d लगा दिया जो आपने ये infinitely small change है almost approaching to zero. So ये अपने आप में एक expression है अगर मैं dx के नीचे dx लिखता हूँ तो ये कैंसिल होकर वन हो जाएगा dx पर dx इज वन ये समझना आपने dx अपने आप में एक एक्सप्रेशन है उसको मैंने dx से डिवाइड किया तो वन हो गया अब चेन रूल ये है सपोज हमें डिफरेंशिएट करना है y फंक्शन को विद रेस्पेक्ट टू t राइट y को मुझे विद रेस्पेक्ट टू t डिफरेंशिएट करना है
तो पहले समझ लेते हैं, फिर इस एग्जांपल में आएगा ये। तो मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ पे, मैं ये कर सकता हूँ, मुझे ज़रूरत है। तो मैंने क्या किया, डी मैंने इसको डी एक्स से मल्टीप्लाई किया और डी एक्स से डिवाइड किया, राइट। एंड देन अब मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, डी वाई के नीचे मैं डी एक्स ले आया, कि डी एक्स अपने आप में एक एंटिटी है, इसको मैं डी वाई के नीचे लेके आया। मैंने इसको लिखा डी वाई बाई डी एक्स मल्टीप्लाइड विद डी टी बाई डी एक्स, ये चेन रूल है। अभी इसको ऐसे समझते हैं कि मुझे y को डिफ्रेंशिएट करना था विद रिस्पेक्ट टू t, लेकिन y है फंक्शन ऑफ x, तो t पे कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, एग्जांपल से भी देख लेंगे। y फंक्शन ऑफ x है, मुझे विद रिस्पेक्ट टू t डिफ्रेंशिएट करना है। तो मैंने क्या किया, y को मैं पहले विद रिस्पेक्ट टू x डिफ्रेंशिएट कर दिया, और अगर मैं ये कर रहा हूँ y को t के रिस्पेक्ट में करना था, मैंने x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दिया, तो मुझे ये साथ में dt by dx से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ये है कैसे है, ये तो सिंपली हमने dx से मल्टीप्लाई डिवाइड करके dx को dy के नीचे लिख लिया है और dt को मैंने dx के ऊपर लिख लिया, ऐसे लिख लिया। सो दिस इज द चेन रूल। तो ये इस तरह से तो आपने समझा है कि हो क्या रहा है कि dx को इधर उधर शिफ्ट कर सकते हैं, इस तरह से कुछ आपका पर्पज़ नहीं सॉल्व होगा, कुछ नहीं समझ आएगा। एग्जाम्पल से देखते हैं तब समझ आएगा कि इंपॉर्टेंस क्या चेन रूल की, कि चेन रूल कब और क्यों और कैसे यूज़ करना है। तो मैंने बिल्कुल बेसिक एग्जाम्पल ले रहा हूँ मैं समझाने के लिए, मैंने लिया डी बाई डी एक्स मुझे करना है डिफ्रेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू एक्स, करना है किसका, साइन एक्स स्क्वायर, साइन एक्स स्क्वायर को विद रिस्पेक्ट टू एक्स करना है। अब इस बार आप कहेंगे कि अच्छा ये कि अभी तो हमने पढ़ा था फॉर्मूला डेरिवेटिव ऑफ साइन का कॉस, तो ये हो गया कॉस एक्स स्क्वायर, नहीं ये गलत है। हमने जो फॉर्मूला पढ़ा है वो डेरिवेटिव ऑफ साइन एक्स का फॉर्मूला पढ़ा है, डेरिवेटिव ऑफ साइन एक्स इज कॉस एक्स, ये साइन एक्स नहीं है, साइन ऑफ एक्स स्क्वायर है, फर्क हो गया दोनों में, तो वो फॉर्मूला ऐसे यूज़ नहीं होगा। तो मैं क्या करूँगा कि मुझे फॉर्मूला वही यूज़ करना है, लेकिन उसके लिए मुझे क्या करूँगा, मैं पहले एक्स स्क्वायर को, मैंने एक्स स्क्वायर को टी रिप्लेस किया, राइट। तो ये मेरा क्या हो गया इस बार, मेरा डी बाई डी एक्स ऑफ यहाँ बन गया साइन ऑफ टी बन गया। तो मुझे डेरिवेटिव लेना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स, किस फंक्शन का, साइन टी का, ये फंक्शन ऑफ टी है और ये फंक्शन ऑफ एक्स है, तो यहाँ पे चेन रूल आता है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, इसको मैंने हटा के यहाँ पे डी टी ले आया हूँ, राइट। या इस तरह से नहीं, इस तरह से समझो जैसे मैंने पहले समझा था, कि मैंने यहाँ पे एक स्टेप बीच में और कि यहाँ पे डी एक्स है तो मुझे टी लेके आना है, यहाँ पे डी टी लेके आना है। तो मैंने क्या करा, डी टी से मल्टीप्लाई किया, डी टी से डिवाइड किया, इस डी टी को मैंने यहाँ नीचे लिखा और इस डी एक्स को मैं यहाँ लेके आ गया हूँ। तो ये मेरा बन गया डी बाई डी टी ऑफ साइन टी इक्वल्स टू मल्टीप्लाइड विद डी टी, और इस ये डी एक्स यहाँ आ गया डी टी बाई डी एक्स, ये बन गया। अभी देखो आप, अब मेरा फॉर्मूला क्या था, डेरिवेटिव ऑफ, अगर मैं यहाँ लिखता हूँ फॉर्मूला, लेट मी चेंज द कलर, कि डी बाई डी एक्स मेरा ऑफ साइन एक्स था फॉर्मूला मेरा कॉस एक्स, राइट। ये इसमें हमें इसमें कुछ चेंज नहीं है, मैंने एक्स की जगह टी वेरिएबल रख लिया, बिल्कुल सब कुछ सेम है, बस ये फर्क है यहाँ मैंने टी रिप्लेस कर दिया तो यहाँ भी टी आ गया, डेरिवेटिव ऑफ साइन टी विद रिस्पेक्ट टू टी कॉस टी, ये फॉर्मूला सेम ही है, कोई फर्क नहीं, एक्स को आपने टी रिप्लेस करा है। तो मेरा ये डेरिवेटिव ऑफ साइन एक्स विद रिस्पेक्ट टू टी क्या हो गया, कॉस टी हो गया, राइट। और साथ में डी टी बाई डी एक्स ये से मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई करने का मतलब है यहाँ देखो आप, यहाँ मुझे डी टी बाई डी एक्स करना है, इसको डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो क्या हो गया डी टी बाई डी एक्स इज मीन्स डेरिवेटिव ऑफ एक्स स्क्वायर, इसका विद रिस्पेक्ट टू एक्स डेरिवेटिव लेना है, क्योंकि मुझे डी टी बाई डी एक्स चाहिए, इसको विद रिस्पेक्ट टू एक्स डिफ्रेंशिएट करना है, वो हो गया टू एक्स। तो यहाँ से मैंने कॉस टी मल्टीप्लाई विद टू एक्स और टी को वापस रिप्लेस कर दिया तो हो गया कॉस ऑफ एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई विद टू एक्स। तो इस यहाँ पे हम पहुँचें, ये भी मैंने बेसिक समझाया, इसको अभी दोबारा समझाएंगे हम कि कैसे करना है, कि मैं डेरिवेटिव ऑफ साइन एक्स स्क्वायर करना था तो मैंने एक्स स्क्वायर को टी लिया, क्योंकि मैं नहीं कर सकता फॉर्मूला, मुझे साइन टी का पता है, मुझे साइन एक्स स्क्वायर का नहीं पता, साइन एक्स का पता है या साइन टी का पता है, तो मैंने एक्स स्क्वायर को टी रिप्लेस करा तो ये साइन टी हो गया, इसका डेरिवेटिव यहाँ पे कॉस टी आ गया। लेकिन साथ में यहाँ पे टी लाने के लिए डेरिवेटिव यहाँ पे डी टी लाने के लिए मुझे डी टी से मल्टीप्लाई डिवाइड करना पड़ा, तो मेरा डी टी बाई डी एक्स जो एक्सप्रेशन आ रहा है इसको भी मुझे रिप्लेस करना पड़ेगा, मतलब इसको टी से एक्स से डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, वो टू एक्स मैंने रिप्लेस कर दिया। तो इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं पूरे, समझने का तरीका है, अभी आप इसको ऐसे समझिए, अब टी लाए बगैर भी हम समझ सकते थे इसको, मुझे करना है डी बाई डी एक्स ऑफ साइन एक्स स्क्वायर, राइट। तो मैंने इस बार क्या किया, मैंने डी ऑफ एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई डिवाइड किया, बात वही है, मैंने टी लिखने के बजाय मैं एक्स स्क्वायर लिख रहा हूँ,
तो कहीं पे ऐसा लिखा मिलेगा तो कंफ्यूज मत होना, इसलिए मैं ऐसे लिख के दिखा रहा हूँ आपको, राइट। तो मैंने उसके बाद, फिर इसके बाद मैंने ये जो डी ऑफ एक्स स्क्वायर है यहाँ पे लेके आया, मैं डेरिवेटिव ऑफ साइन एक्स स्क्वायर लेना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई विद डेरिवेटिव ऑफ एक्स स्क्वायर विद रिस्पेक्ट टू एक्स, राइट। तो ये देखिए आप, ये क्या बना, इसको ये समझो टी था, ये डेरिवेटिव ऑफ साइन टी विद रिस्पेक्ट टू टी, या हम ऐसे भी बोलते हैं इसको डेरिवेटिव ऑफ साइन समथिंग, साइन लेट्स से इट्स अ पैकेट, डेरिवेटिव ऑफ साइन पैकेट विद रिस्पेक्ट टू पैकेट, डेरिवेटिव ऑफ साइन समथिंग, यू नो मैंने सम सम दिस माय हैंड, डेरिवेटिव ऑफ साइन समथिंग डिवाइड बाय द सेम थिंग, डेरिवेटिव ऑफ साइन समथिंग विद रिस्पेक्ट टू समथिंग, ये फॉर्मूला मेरा कॉस हो गया, कॉस टी हो गया, कॉस एक्स स्क्वायर हो गया बेसिकली, और डेरिवेटिव ऑफ एक्स स्क्वायर इज टू एक्स, ये तो आपको टी लाने की जरूरत नहीं है, हमने आप इस फॉर्म में भी कर सकते हैं, वही बात थी यहाँ पे। अब आप फाइनली अभी देखिए कि इसको, ये अभी हमने समझा है कि दो स्टेप में समझा है कि डेरिवेटिव ऑफ साइन एक्स स्क्वायर करना है, तो पहले साइन का डेरिवेटिव कॉस लिया, साथ में एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स से मल्टीप्लाई करा है। तो आगे के लिए आप देखेंगे, आगे जब आप ये रूल अप्लाई करेंगे मल्टीपल टाइम्स, तो इसको ऐसे समझना है आपने कि अच्छा डेरिवेटिव, आप नेस्टेड में चलना है, सबसे पहले आप टॉप पे चलेंगे कि डेरिवेटिव ऑफ साइन आपको एक्स स्क्वायर चाहिए, डेरिवेटिव साइन एक्स स्क्वायर करना है आपने, तो आप यहां से देखिए टॉप टू बॉटम पे जाना है, आउटर टू इनर पे जाना है, साइन दिख रहा है आपको, बाकी सब छुपा लो आप, पैकेट कितना मान लो आप, राइट। साइन ऑफ डेरिवेटिव ऑफ साइन हमने लिख लिया कॉस एक्स स्क्वायर, वो चेन रूल अप्लाई कर रहे हैं लेकिन वो तो डिटेल में लिख नहीं रहे हैं, डिटेल में एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं, डिटेल में स्टेप्स नहीं लिख रहे हैं, डेरिवेटिव ऑफ साइन इज कॉस, ये भी गलत है क्योंकि हमने डेरिवेटिव ऑफ साइन कॉस लिया है लेकिन विद रिस्पेक्ट टू एक्स स्क्वायर लिया है, तो जिसको भी आपने हाइड किया है, जिसको भी आपने यूनिट माना है, पैकेट माना है, उसके डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई करना है 2x, ऐसे याद करना है, एक स्टेप में हो जाएगा, डेरिवेटिव ऑफ साइन इज कॉस, हाँ लेकिन ये डेरिवेटिव लिखने के लिए मैंने इसको छुपाया था, एक्स स्क्वायर को हाथ रखे छुपाया था, तो मुझे उसके डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई करना है, जिसको भी छुपा रहे हैं, जिसको भी पैकेट मान रहे हैं, जिसको भी टी मान रहे हैं, उसके डेरिवेटिव से साथ में मल्टीप्लाई करना है, तो इस तरह से आप इसको याद करना है। तो मैं एक और एग्जांपल देता हूं, डी बाई डी एक्स ऑफ लॉग ऑफ कॉस एक्स, डेरिवेटिव ऑफ लॉग ऑफ कॉस एक्स है जो मुझे यहां पे लिखना है, तो इसमें भी मैं अब चेन रूल अप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि डेरिवेटिव ऑफ लॉग हमें पता है 1 बाय एक्स होता है, लॉग का डेरिवेटिव पता है हमें लेकिन लॉग नहीं है, लॉग कॉस एक्स है, तो चेन रूल कैसे आया देखो आप, इसको मैंने हाइड कर लिया, पैकेट मान लिया, छुपा लिया, डेरिवेटिव ऑफ लॉग देखो आप 1 बाय जो भी है साथ में 1 बाय कॉस एक्स हो गया, राइट, जिसको हमने छुपाया था वो यहाँ चला गया, साथ में एक स्टेप और आएगा, जिसको हमने छुपाया था, जिसको हमने पैकेट माना है, जिसको आपने यूनिट माना है, उसके डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, कॉस के डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई करना है माइनस साइन एक्स, ये ऐसे आपने करना है, तो आउटर से इनर पे चलना है। तो मैं एक एग्जांपल और लेता हूं, मैं डेरिवेटिव ऑफ ई टू द पावर, डेरिवेटिव ऑफ ई टू द पावर साइन एक्स, तो इस बार मुझे अब ई दिखा आपको, उसके ऊपर मैंने इसको हाइड कर लिया, साइन एक्स को हाइड कर लिया, तो आप समझो डेरिवेटिव ऑफ ई टू द पावर समथिंग है, ई टू डेरिवेटिव ई टू द पावर समथिंग इज ई टू द पावर समथिंग, हाँ साथ में मल्टीप्लाई विद द डेरिवेटिव ऑफ समथिंग, डेरिवेटिव ऑफ दिस पैकेट और डेरिवेटिव ऑफ समथिंग विच यू हैव विच यू यू नो पुट हैंड ऑन दैट, सो वी हैव टू मल्टीप्लाई विद डेरिवेटिव ऑफ साइन एक्स दैट इज कॉस एक्स, इससे मल्टीप्लाई करना है।